हाय यूट्यूब फैमिली, गुड मॉर्निंग। कैसे आप लोग? अच्छे होंगे। तो यहाँ पे आपके लिए लेके आया और एक नए SPD30 में जो आप लोगों को प्ले करके दिखाएंगे। इसमें जो बीट है वो 3D बीट है और काफ़ी अच्छा बीट है जो आपको अच्छा लगेगा सुनने में। तो आप लोग देखिएगा वीडियो के एंड तक। और पहले आप लोगों को चेक करा देते हैं 3D पेज का हर एक किट का साउंड पहले चेक कराते हैं आप लोगों को कैसा साउंड है इसका। उसके बाद प्ले करके आप लोगों को दिखाएंगे तो अच्छा लगता है। तो देखिए पहले इसका साउंड पहले चेक करते हैं कैसा है। किक है, ड्रम्स किक है, ये सब है इसका साउंड। अब इसको प्ले कैसे करना है।